हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ कि अगर आपके पास टेक्नो का फ़ोन है और टेक्नो के फ़ोन में आप लोगों को अपने फ़ोन में ब्लूटूथ से जब आप लोग अपना ईयरबड कनेक्ट करते हैं, तो यहाँ पर कनेक्ट होने के बाद आपको ईयरबड में आवाज़ सुनाई नहीं देता है। तो उस कंडीशन में आप लोगों को क्या करना है, इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले तो उस डिवाइस को आपको डिस्कनेक्ट कर लेना है और उसको दोबारा से कनेक्ट करके देखना है। अगर सेम प्रॉब्लम फिर भी आ रहा है, तो आपको उस डिवाइस को अनपेयर कर लेना है और दोबारा से फिर से आपको उसको पेयर करके देखना है। तो ऐसा करने से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है दोस्तों, ठीक है? अगर नहीं हो रहा है, तो जो आपका ईयरबड है, उसको आप लोग यहाँ पर चार्जिंग बॉक्स में डालें और दोबारा से उसको बाहर निकालें और फिर से आप लोग उसको कनेक्ट करके देख लें। अगर कनेक्ट होता है तो ठीक है, अगर नहीं होता है तो आप लोगों को यहाँ पर अपने फ़ोन में यहाँ पे सेटिंग में जाना है दोस्तों। और सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आप लोगों को इस तरीके से देखने को मिलेगा, तो सिस्टम वाले ऑप्शन में जाएँ। सिस्टम वाले ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पर आप लोगों को सिस्टम अपडेट का ऑप्शन आता है। सॉरी, आपको यहाँ पर रीसेट ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो रीसेट ऑप्शन वाले में आपको क्लिक करना है, उसके बाद आप लोगों को रीसेट ब्लूटूथ एंड वाईफ़ाई देखने को मिलेगा। तो आप लोगों को यहाँ पर इसको क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ पर आपको इसको रीसेट कर लेनी है। रीसेट करेंगे तो आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा, ठीक है? इस तरीके से ब्लूटूथ पूरा रीसेट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप लोग दोबारा से ब्लूटूथ को ऑन करें और उसको अपने फ़ोन में ईयरबड जो भी है, वो आप कनेक्ट करके देखें, तो कनेक्ट हो जाएगा और आपको यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब यहाँ पर कनेक्ट होगा तो आपको अपने ईयरबड पर आवाज़ सुनाई देगी। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।